हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज मैंने नेचर सीन ड्रॉ करा है। मैंने प्लेन पेपर लेके ब्राउन कलर से पहाड़ बनाया। मैंने पहाड़ के ऊपर येलो कलर से शेडिंग दी। मैंने ग्रीन कलर लिया। पहाड़ के नीचे मैंने ग्रास बनाई ग्रीन कलर से। मैंने ब्राउन एंड ग्रीन कलर लिया था, उससे मैंने ब्राउन कलर से पेड़ बनाया और ग्रीन कलर से मैंने उसकी पट्टियाँ बनाई। मैंने ब्राउन कलर से हट बनाई। मैं डार्क ब्लू लिया, गंगा का किनारा बनाया। मैंने लाइट ब्लू लिया और पानी बनाया। मैंने पहाड़ के ऊपर सूरज बनाया।